नमस्कार दोस्तों, एसके एजुकेशन के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अभी हमने इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय जो कि मीरपुर रेवाड़ी के अंदर है, उसकी वेबसाइट को ओपन किया हुआ है। उसमें एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए आई है, तो उसकी कंप्लीट जानकारी शुरू से एंड तक आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी, इसलिए वीडियो को आपको शुरू से एंड तक ज़रूर देखना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप आईजीओ मीरपुर से रिक्रूटमेंट से संबंधित कोई भी लेटेस्ट जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन पे भी ज़रूर क्लिक कर लीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन करेंगे, तो आप बिल्कुल सेंटर के अंदर यहाँ पे देख पाएंगे कि डाउनलोड द एडमिट कार्ड फॉर कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ कलरक, एडवर्टाइजमेंट नंबर 01/2019 हेल्ड ऑन 23/1 एंड 24/1 एंड स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट। इसका मतलब ये है कि ये चीज़ें की जानकारी है फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी एंड असिस्टेंट के जो टाइपिंग टेस्ट हैं वो आ गए हैं। उनकी डिटेल्स आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपना स्टेटस भी ज़रूर चेक कीजिए कि आप एलिजिबल हैं कि नहीं है। यहाँ पे देखिए स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट एडवर्टाइजमेंट नंबर 3/2019, क्लिक हियर। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप अपना नाम, आपका फादर नेम यहाँ पे एंटर करना है। ये एंट्री करने के बाद में आप जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आ जाएगा कि आप एलिजिबल हैं कि नहीं है। ये देखिए, नेम एंड देन योर फादर नेम। व्यू करने के बाद में आपको आपका ना एलिजिबिलिटी स्टेटस है वो पता चल जाएगा। ये जानकारी लेने के बाद में आप अपने जो अपना एडमिट कार्ड है टाइपिंग टेस्ट के लिए वो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे नेम, फादर नेम करके डाउनलोड एंड प्रिंट एडमिट कार्ड पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो जो कैंडिडेट्स ने असिस्टेंट का और एलडीसी का एग्ज़ाम जो एडवर्टाइजमेंट 2019 में निकली हुई थी उसका जो फॉर्म भरा था वो टाइपिंग टेस्ट के लिए रेडी रहें। उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वो आ गया है। ये जो लाइन है जो स्क्रॉल कर रही है ये बिल्कुल होम पेज पे ही क्लिक करने के बाद में आप प्राप्त कर पाएंगे। डाउनलोड द एडमिट का फॉर टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ कलरक। अभी कलरक के लिए है ये सिर्फ। और असिस्टेंट के लिए आप जो अपना स्टेटस है वो जान सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी कंप्लीट जानकारी। आई होप ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।